चलिए बनाते हैं पालक पनीर। पालक लिया है 2 बंच या 2 गड्डी, पनीर लिया है 300 ग्राम, स्लाइस के अंदर काट लिया है 2 प्याज, 1 हरी मिर्ची, 2 टमाटर, 1 छोटा बॉल मटर का, और हल्दी हाफ टेबल स्पून, लाल मिर्च ली है 2 टेबल स्पून, गरम मसाला 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 2 टेबल स्पून, और 1 इंच का टुकड़ा अदरक का, और 8 से 9 कलियां लहसुन की। सबसे पहले हम करते हैं मिक्सी के अंदर सारी चीज़ों को पेस्ट बनाना है। तो वो आज की रेसिपी मैं नहीं बना रहा हूँ, मैं खाली कैमरामैन हूँ। आज की रेसिपी बना रही है मेरी वाइफ। आज मेरे को वीडियो मैं ज़रूर बना रहा हूँ लेकिन मैं कैमरामैन हूँ। तो हमें प्याज, हरी मिर्ची, टमाटर और ये सब चीज़ों का पेस्ट बनाना है। बहुत जल्दी बनेगी दोस्तों रेसिपी, आप याद करेंगे, बहुत इतनी सिंपल, इतनी अच्छी और टेस्ट अमेजिंग। अदरक, लहसुन, टमाटर, प्याज, हरी मिर्ची, इन सबको डाल दिया है। थोड़ा सा पानी डालते हैं, मिक्सी में बनाते हैं इसका पेस्ट बिल्कुल रेडी है। फास्ट रेसिपी है और कम से कम 8 से 9 मिनट की रेसिपी होगी। एक भगोना या पतीला या जो भी आप लेना चाहें उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालते हैं। उसके बाद इसमें डालते हैं हम हमारा गैस कर देते हैं ऑन, क्योंकि पानी थोड़ा गर्म तो होना चाहिए, लेकिन आप ठंडे में डाल सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। पालक डाल दीजिए। पालक को पकने में ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। सारा पालक डालने के बाद गैस को मीडियम फ्लेम पे, पानी डालने का रीज़न था कि नीचे पालक चिपके नहीं, तो बस मीडियम फ्लेम पे रख दीजिए और इसको 3 से 4 मिनट पकाना है। ये देख लीजिए पालक भी पक गया जब तक मैं आपसे बातें कर रहा हूँ। वीडियो शॉर्ट करना पड़ता है ना, आपको मालूम है। इसके बाद लेते हैं हम पालक को, गरम गरम कभी भी मिक्सी में नहीं पीसना है। गरम है, मेरी प्रैक्टिस है, मेरी वाइफ ने नहीं पीसा है, मैं ही पीस रहा हूँ। पालक पिस चुका है, देखिए धुआं भी निकल रहा है, क्योंकि अगर गरम पीसेंगे तो मिक्सी का जार ब्लास्ट होने की भी मतलब जो भी अपन बोलते हैं। 2 चम्मच सरसों का तेल, क्योंकि सरसों के तेल के अंदर ही पालक पनीर की जो डिश है या रेसिपी है बहुत अच्छी बनती है। तेल हो गया हमारा गरम, इसमें डालते हैं हम हमारा जीरा। जीरा थोड़ा सा हमें सेकना है। जीरा सिक चुका है या पक चुका है, और ये पेस्ट डालेंगे। सबसे पहले थोड़ा ही पेस्ट डालना है, क्योंकि तेल गर्म होता है दोस्तों, तो वो उछलने की और छींटे फेंकने की वो होती है उसके अंदर, तो हाथ जलने की वो रहती है। तो आप थोड़ा सा पहले एक बार पेस्ट डाल के तेल का नॉर्मल टेम्परेचर आ जाए, उसके बाद आप ये सारा पेस्ट डाल दीजिए। और पेस्ट डालने के बाद इसको थोड़ा सा हमें हिला के इसको थोड़ी देर पकाना है। ज़्यादा नहीं पकाना है हमें इसके अंदर, क्योंकि ये अदरक लहसुन का पेस्ट और ये सब जो भी था हमने पकाया था इसके अंदर, तो इससे हमें 3 से 3.5 मिनट, ये देखिए तेल ऊपर छूटने लगा है, बबल्स आ गए हैं, इससे बोलते हैं जाल। तो ये जब हो जाए कंप्लीट तो बिल्कुल हमारा मसाला पक चुका है। जो हमने प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट जो डाला था, इसके बाद लाल मिर्च, हरा धनिया, नमक और फिर हल्दी। इससे भी मसाले को पकने में टाइम नहीं लगता है। मैक्सिमम से मैक्सिमम अगर हम करें तो हम 2 मिनट, ज़्यादा करेंगे तो ओवर कुक हो जाएगा, मज़ा नहीं आएगा। तो ये मसाला हमने पकाने के लिए रख दिया। 2 मिनट के लिए हम ढक्कन लगा रहे हैं इसके अंदर। 2 मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे और उसके बाद हमारा मसाला देखिएगा आप, इसका कलर भी चेंज होगा। ये देखिए वैसे दिख गया था, तो ये कलर चेंज हो चुका है बिल्कुल। जाल भी ऊपर आ चुका है। ये होता है कि जाल ऊपर बबल्स आ जाए ना जब मसाले के ऊपर, तो समझ लीजिए कि काम हो गया, हमारा मसाला पक चुका है। इसके बाद डालेंगे मटर, और मटर के बाद हमारा पेस्ट जो हमने पालक का बनाया था। इस पेस्ट को अच्छी तरह करते हैं मिक्स, और इसके बाद वीडियो स्किप ना करिएगा, वरना मालूम है ना आपको क्या होगा, रेसिपी अच्छी बनेगी नहीं। इसे हमने 3 मिनट तक पकाया, और ये देखिए तेल ने कितना अच्छा कलर दिया, खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है दोस्तों। इस वीडियो स्किप करेंगे तो आपको मालूम है क्या होगा, कुछ नहीं होगा। रेसिपी आपकी बिगड़ेगी, मेरी नहीं बिगड़ेगी। ये जो गरम मसाला बचा था वो हम डाल देते हैं। अब आप बोल रहे होंगे सिंह भाई इतने आराम से बात कर रहे हैं। भाई मेरी वाइफ वीडियो बना रही है, वो सॉरी रेसिपी बना रही है, मैं आराम से बैठा हूँ। मैं तो एक वीडियो शूट कर रहा हूँ। पनीर डाल दिया है। पनीर डालने के बाद इसको खाली हमें हल्के हाथ से मिक्स करना है। स्लाइसेस आप जैसे चाहें पनीर के अंदर डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, छोटे बड़े जैसे आपको चाहे। फ्लेवर बहुत अच्छा आ रहा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, कलर बहुत अच्छा आ रहा है। तो दोस्तों ये बंद करते हैं गैस, और उसके बाद इसको करते हैं सर्विंग डिश की तैयारी। तो ये देख लीजिए आप, भाई रेसिपी आप कितनी भी अच्छी बनाएं, सर्विंग अच्छी नहीं होगी तो मज़ा नहीं आएगा। तो देखिए दोस्तों बिल्कुल तैयार है।
कितनी जल्दी बना है, 5 मिनट का मेरा वीडियो था, मैंने 9 मिनट के अंदर ये बना दिया। मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद।